ट्रेन की सारी सीट्स फुल हो गई है और चलती ट्रेन में कंफर्म सीट चाहिए, तो ये ट्रिक आपके काम आ सकती है। सबसे पहले IRCTC के ऐप या वेबसाइट पर लॉगिन करें, फिर टॉप मेन्यू में बुक ऑप्शन में जाकर चार्ट वैकेंसी ऑप्शन पर क्लिक करें। अब अपनी ट्रेन का नंबर या नाम, जर्नी डेट और बोर्डिंग स्टेशन एंटर करके गेट ट्रेन चार्ट पर क्लिक करें। अब आप देख सकते हैं कि किस कोच में कौन सी सीट्स चार्ट बनने के बाद खाली है। अगर सीट अवेलेबल हो तो आप करंट बुकिंग चेक कर सकते हैं या ट्रेन में TT से कांटेक्ट करके सीट अलॉट करवा सकते हैं। ये ट्रिक इमरजेंसी में काफी यूजफुल होती है। ऐसी ही रेलवे और टेक ट्रिक्स के लिए टेक AI इंजीनियर को फॉलो और सब्सक्राइब करना मत भूलना।